अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि यूटीसी जो है अपर डिवीज़न क्लर्क ये क्या होता है, इसका क्या काम होता है और इसकी जो ड्यूटी है वो कहाँ पर होती है, इसकी ड्यूटी कितने घंटे होती है और इसके लिए जो तालीम है वो कितनी रिक्वायर्ड है, इसकी जॉब किन किन इदारों में आती है और इसका जो बेसिक पे स्केल है वो कौन सा है और इसके लिए जो तालीम है वो कितनी रिक्वायर्ड है और इसके लिए जो टेस्ट हैं वो कौन कौन से होते हैं। इन तमाम सवालात के जवाब मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। वीडियो को आपने कंप्लीट देखना है। चलते हैं वीडियो की तरफ। अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को दबा दें। सबसे पहले जानते हैं कि जो यूटीसी अपर डिवीज़न क्लर्क वो क्या है। ये एक यूटीसी जो है ना, ये अपर डिवीज़न क्लर्क होता है और इसकी जो ड्यूटी होती है ऑफिस के अंदर होती है और इसका जो काम होता है वो कंप्यूटर पर होता है। तमाम काम इसका कंप्यूटर पर होता है। इसका काम क्या है? इसका काम है कि नए डेटा को इंटर करना, पुराने डेटा को मेंटेन करना या अपडेट करना, ये तमाम काम इसके होते हैं। और कि इसकी जो एजुकेशन है वो कितनी रिक्वायर्ड है, इसके लिए जो तालीम है वो 12 पास होना चाहिए और इसके लिए जो स्पीड है, टाइपिंग स्पीड, वो 30 WPM आपकी स्पीड होनी चाहिए लाजमी आपकी। और इसके लिए जो सैलरी है इसकी वो कितनी है? इसकी सैलरी 38,000 से 48,000 तक होती है। और इसकी के लिए जो इसका बेसिक पे स्केल कौन सा है? इसका बेसिक पे स्केल किसी इदारों में अभी 11 है, किसी इदारों में 13 है और किसी इदारों में 14 है। अभी जो अपडेट हुए हैं, किसी इदारों में अपडेट हुए हैं और किसी इदारों में नहीं हुए। इसका जो बेसिक पे स्केल है 11 से 14 तक चल रहा है, अभी मुख्तलिफ इदारों में मुख्तलिफ है। और इसके लिए जो टेस्ट हैं वो कौन कौन से होंगे? इसके लिए सबसे पहले स्किल टेस्ट होगा, उसके बाद आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा और आपका उसके बाद आपके अपॉइंटमेंट लेटर जारी किए जाएंगे, उसके बाद आपका मेडिकल होगा। अभी सबसे पहले चलते हैं कि स्किल टेस्ट क्या है। स्किल टेस्ट में आपके जनरल नॉलेज से रिलेटेड सवाल होंगे, कंप्यूटर से रिलेटेड इंग्लिश के MCQs होंगे, इस्लामियात के और मुताला पाकिस्तान के MCQs का जो एक टेस्ट आपसे होगा रिटन। उसके बाद आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू में आपसे सवालात पूछे जाएंगे और उसके बाद आपको अपॉइंटमेंट लेटर जारी कर दिए जाएंगे जो सिलेक्ट होंगे। और आपको MS जो ऑफिस है उसके कुछ प्रोग्राम हैं, उसमें MS वर्ड, MS एक्सेल और MS पावर पॉइंट जो है, इन चीज़ों का पता होना लाजमी है। आपको स्कैनर के बारे में पता होना चाहिए, आपको प्रिंटर के बारे में पता होना चाहिए, प्रिंट किस तरह निकालते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए, और इनको कंप्यूटर के साथ किस तरह कनेक्ट करते हैं, किस तरह लिंक करते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, शुक्रिया। मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपको इस यूटीसी के पास्ट पेपर चाहिए तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके वो वीडियो देख सकते हैं और वहाँ से तैयारी कर सकते हैं।